कहाँ से हैं आप? जी मैं दिल्ली से। दिल्ली से हूँ। तो आप क्या करती हैं? जी जॉब करती हूँ। जो करती पढ़ाती हैं क्या आप? जी नहीं, प्रिंटिंग प्रेस में। अच्छा, प्रिंटिंग प्रेस में आप जॉब करती है। तो ये बताइए, जब ये तुम्हारी दोनों टांगें खत्म हो रही है, पैर में ज्यादा तकलीफ है, एकदम कमी, तो किस जॉब कैसे कर रही तुम इतनी तकलीफ में? नहीं मैं छोड़ दिया था सर, मैं 8 महीने से। अच्छा, 8 महीने से घर बैठ गई थी। फिर हमारे यहाँ कैसे आपने यकीन किया था कि यहाँ मैं दिखाऊं डॉक्टर साहब को? मैंने फेसबुक से आपका प्रोग्राम देखा तो मुझे अपने आप पे विश्वास हो गया कि मैं यहाँ से ठीक हूँ। यहाँ से ठीक हो सकती हूँ मैं। अच्छा, थोड़ा सा ये भी कहते हैं कुछ पेशेंट के इनका चार्ज ज्यादा है, क्या इस बीमारी के लिए चार्ज ज्यादा है? ये तो कुछ भी नहीं है सर, अगर हम ठीक हो गए तो हम और कमाएंगे। आप कितने मिलते, कितने नुकसान हुआ तुम्हारा, क्या नाम है, 8 महीने में? 1 लाख से ऊपर का। 1 लाख से ये, और 1 लाख घर से खर्च होगा, 2 लाख का नुकसान हुआ आपका। और आप जॉब तक गई नहीं गई अभी? मैं तो चली गई। अच्छा, चली गई। पहले उठ बैठ लेती थी? नहीं, पहले बिल्कुल बैठ ही नहीं पाती थी दर्द से। अब बैठ पाती तो इसलिए। और लगड़ा लगड़ा के चलती थी आप? अब दिखाना चल के, आप बैठ के अब बिल्कुल सही चल रही है आप। अच्छा, वो बैठ के और दिखा दो थोड़ा सा, सही बैठ रही है, फर्स्ट क्लास। अच्छा, अब थोड़ी सी आप अपने आप अपनी बीमारी को बता दें, जो से तुम्हारी जैसी बहनें, माएँ या आपसे छोटी बच्ची है आपकी, तो उन्हें जो मैसेज आया तो बता दें कि आपको तकलीफ क्या क्या थी। मुझे तो पूरे पैर में दर्द होता था, मैं उठ बैठ नहीं पाती थी। पूरे पैर में दर्द होता था? जी, मैं उठ बैठ नहीं पाती थी, कुछ काम नहीं कर पाती थी, मैं बिस्तर में ही लेटी रहती थी सारा दिन। 8 महीने बेड रेस्ट किया? हाँ जी। ये पैर बिल्कुल बहुत तकलीफ हुई इस वाले में? डॉक्टरों ने कहा कि बेड रेस्ट की जरूरत है आपको ज्यादा। अच्छा, ऑपरेशन बता दिया था। ऑपरेशन बता दिया। अच्छा, ये बताइए, जैसे हम ऑपरेशन बचा देते हैं पेशेंटों का, जब ऑपरेशन बताते हैं, क्या आपको खुशी हुई कि मेरा ऑपरेशन बच गया? मुझे बहुत खुशी है सर, मैं ऑपरेशन से बच कभी कभी गई। दुआ में याद तो कर लेते रहोगे सर मैं तो रोज आपका प्रोग्राम देखती, लाइक करती हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा, आप प्रोग्राम देखा? अच्छा, हमारा प्रोग्राम देखने के बाद आप कितने दिन बाद आई है हमारे पास? मैं 2 महीने बाद आई सर। 2 महीने तक हमारा प्रोग्राम देखते हैं? हाँ जी। तो आप खुश रहे, लोगों ने कहा कि हमारी बहन की तरह रहे, और कोई परेशानी हो यहाँ अपना काम धंधा करते रहे अपने बच्चों का। ठीक है, बढ़िया।